इतना भयावह रूप ले लेता है कि पर्सन के लिए जब हम एंड ऑफ द स्टेज पे देखें तो 2 कदम चलना मुश्किल, कपड़े बदलना, वॉशरूम जाना तक मुश्किल हो जाता है, पसीना आने लगता है, घबराहट होने लगती है, ऐसा लगता है कि बस दम घुट रहा है। और ये वर्स्ट कंडीशन है। आप सोच के देखिए, ये कोविड में कई लोगों ने फील भी किया है जो अब हेल्दी है, कई लोगों ने फील किया है वो चीज़, दम घुटना क्या होता है। तो वो चीज़ एंड ऑफ द स्टेज में जब देखने को मिलती है वो एक्सट्रीमली पेनफुल और एक्सट्रीमली घबरा देने वाली चीज़ होती है। वो वही समझ सकता है जिस पे वो चीज़ बीत रही है और कोई नहीं समझ सकता। और वो डेथ टेबल पे होता है कि आगे जाके मरना है। कुछ सालों बाद या कुछ महीनों बाद में उनकी कंडीशन ऐसी हो जाती है कि जान चली जाती है। तड़प के मरना ज़्यादा बुरा है।